हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे क्लासिक चिकन सूप। चलिए देखें इसके इंग्रेडिएंट्स। हमें चाहिए 200 ग्राम चिकन, थोड़ा सा नमक, काली मिर्च पाउडर, अजीनोमोटो और 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर, 5 कलियां लहसुन की और थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन। सबसे पहले कुकर में हम चिकन खाली करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 4 कटोरे पानी। हमें पानी चिकन से 4 गुना ज़्यादा डालना है। आप चाहें तो इसमें बोनलेस चिकन या फिर बोन इन चिकन दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कीजिए आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक। अब हम लहसुन की कलियां चॉप कर लेंगे और इसे भी कुकर में ऐड कर लेंगे। लहसुन ऐड कर चुके हैं। अब हम कुकर को ढक देंगे और गैस में हाई फ्लेम पर 1 सीटी आने तक पका लेंगे। 1 सीटी आ चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब ढक्कन हटाकर एक स्ट्रेनर की मदद से हम चिकन पीसेस को एक प्लेट में अलग निकाल लेंगे। हमें सारे चिकन पीसेस को एक प्लेट में निकालना है और पानी अलग कर लेना है। चिकन अलग कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई या किसी भी पैन में सूप को बॉईल करने के लिए गैस में रख देंगे। सूप को हमें हाई फ्लेम में बॉईल करना है। जब सूप में एक बॉईल आ जाए तब हम एक कटोरे में 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे और उसमें पानी ऐड करके उसे चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसे अच्छी तरह से मिलाना है ताकि कोई लम्प्स ना रह जाए। अब हम इसे डायरेक्टली कढ़ाई में ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद उसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच अजीनोमोटो, जो सूप को एक बहुत बेहतर फ्लेवर देगा। जब तक सूप बॉईल हो रहा है तब तक हम चिकन के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। हमें सारे पीसेस को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट लेना है। चिकन हमारा रेडी है। सूप भी अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें चिकन पीसेस ऐड कर लेंगे। सारे चिकन पीसेस ऐड करने के बाद हम इसे मिला लेंगे अच्छे से। चिकन ऐड करने के बाद हम सूप को 5 मिनट और हाई फ्लेम में पका लेंगे। अच्छी तरह से इसे बॉईल कर लेंगे। चिकन सूप बहुत ही हेल्दी होता है और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्प्रिंग अनियंस। स्प्रिंग अनियंस ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से और बॉईल करेंगे। अगले 2 मिनट के लिए हम इसे बॉईल करेंगे। सूप की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इस सेहतमंद सूप को आप गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए, क्योंकि चिकन सूप पियेंगे सुबह शाम तो दूर भागेगा सर्दी और जुकाम। तैयार है क्लासिक चिकन सूप। इसे एक बाउल में सर्व कीजिए। गार्निश कीजिए थोड़े से चिकन पीसेस के साथ और थोड़े से स्प्रिंग अनियंस के साथ। तो रेडी है हमारा क्लासिक चिकन सूप। आई होप यू लाइक इट। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ईट एंड सब्सक्राइब।